मेरा नाम सोनम है, मैं शिमला से हूँ और वैदिक को प्रमोट कर रहे हैं हम लोग सभी। और मैंने वैदिक आंटी जी को दिया था वैदिक 9, तो मैं इनसे जानना चाहूंगी इनको क्या रिजल्ट आए हैं और इनको क्या प्रॉब्लम थी। जी आंटी जी बताइए। नमस्ते आंटी जी। नमस्ते जी। मेरे को सांस की प्रॉब्लम थी। मैं ना घर से परे थोड़े गेट तक नहीं जा सकती थी जब तक मैं पंप नहीं लेती थी। मेरे को पंप 15-16 साल से लिखा हुआ, तो इसको खा के आज 6-7 दिन हुए मेरे को, तो मैंने पंप छੱਡ दिया हुआ। 1-2 दिन 3 दिन बाद ले रही हूँ, एक दिन छੱड के ले रही हूँ इसको। तो मेरे को एक मतलब नी लूँ तो सांस चढ़ने लगता था। कितना मैं टाइम हो बोल गया भी आपको नहीं। लेते हुए ये? 15-16 साल हो गए इसको नहीं, ये लेते। वैदिक यूज करते हुए आपको कितना दिन हो गया? 6-7 दिन हुआ अभी, 7-8 दिन नहीं हुए, 7 दिन हुए अभी। अच्छा, तो मेरे को इतना फर्क पड़ा। तो मैं यही कहना चाहती हूँ भाई इस दवाई को लो, ये बहुत अच्छी है फूड सप्लीमेंट। खाने के लिए, और सारी बीमारियों से आदमी वो हो जाता है। फूड सप्लीमेंट है। थैंक यू। Good.